बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल चिंटी मिंटी स्टोरीज़। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ खाने से पहले की दुआ। दुआ बिफोर मील्स। बिस्मिल्लाहि व अला बरकातिल्लाह। मैंने अल्लाह के नाम के साथ और अल्लाह की बरकत पर खाना शुरू किया। इन द नेम ऑफ अल्लाह एंड विद द ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह आई बिगिन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।